हेलो डियर स्टूडेंट्स, वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। रेडी फॉर टुडे इंग्लिश ओरल क्लास वर्क। आप इंग्लिश का ओरल क्लास वर्क करना अज स्टार्टिंग इंग्लिश बुक की रीडिंग करनी है। पेज नंबर 1440 तो अपना चैप्टर है 4 साउंड्स ऑफ वोवल ई। वोवल ई के आप साउंड करने ओके। साउंड्स के नाल ही आप रीडिंग करनी है, जिमें हा एंड हैन। एच तुहानूं पता होना चाहिए कि ह की आवाज़ आती हा एंड हैन। जा एच जैट, ला एंड लैग, बा एच बैट, ना एट नेट, पा एंड पैन ओके, पा एच पैट, बा एल बैल एंड टा एंड टैन। पेज नंबर 14 की ओनली पिक्चर रीडिंग करनी है। नैक्सट जो 2-3 पेज होंगे ने एक्सरसाइज वास्ते वो तुसीं नहीं करनी, जस्ट तुहानूं पिक्चर्स के नाल रीडिंग करनी होनी चाहिए है। पिक्चर में देख के ओके साउंड्स निकाल के रीडिंग करनी होनी चाहिए है। एक्सरसाइज वगैरह तुसीं नहीं करनी, तुहाडे वास्ते इन्ना ही बहुत है ओके।